हेलो एंड नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम है अजीत और आप देख रहे हैं अजीत बॉस यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपना नाम का रिंगटोन कैसे बना सकते हैं जियो फोन में। हाँ गाइस, मैं सब स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अभी तक हमारे अजीत बॉस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करना, लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट करना गाइस, तो हम नई नई वीडियो आपको अपलोड करेंगे। ठीक है गाइस, वीडियो करते हैं शुरू। इंटरनेट डाटा चालू कर लेना है, सिंपली चले जाना है ब्राउजर में। ब्राउजर में जाने के बाद यहाँ पे करना है क्लिक और यहाँ पे आपको सर्च करना है BEST बेस्ट ऑफ इन सर्च कर लेते हैं गाइस। बेस्ट ऑफ इन इसको कर देते हैं सर्च। फर्स्ट नंबर पे आएगा वेबसाइट, उस पर कर देना है क्लिक। हमारे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको नीचे में आना है पूरी तरह से दोस्तों, आपको नीचे में आना है। यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यूर नेम रिंगटोन, इस पे कर देना है क्लिक। फर्स्ट नंबर पे शायद आएगा, इस पे कर देना है क्लिक। तो सिंपली आपको यहाँ पे आपका जो भी नाम है गाइस, जैसे कि हम यहाँ पे लिख देते हैं अजीत, और आपके जो इस अजीत और आपके दोस्त का यहाँ पे नाम लिख दीजिए, जैसे कि ओम प्रकाश लिख देते हैं गाइस, और यहाँ पे कर देते हैं डन। अजीत ओम प्रकाश लिखने के बाद आपका जो भी दोस्त है दोस्त अपना नाम भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है म्यूजिक, जैसे कि हम यहाँ पे ये वाली म्यूजिक कर लेते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लिक हेयर, इस पे कर देना है क्लिक। तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपको नीचे में आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड अजीत ओम प्रकाश मैसेज यूट्यूब, इसको कर देना है क्लिक। देखो गाइस हमारा डाउनलोड हो गया है। तो सिंपली आपको सुना के दिखा देते हैं। देखो गाइस हमारा रिंगटोन किस तरह से अच्छा से बना है गाइस, और इसमें भी डल गया गाइस म्यूजिक। तो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दें। इतना आज के लिए इतना ही गाइस, थैंक्स।